तलोर तलोर मेहमान परिंदा पाकिस्तान के सहराओं का नायाब परिंदा पाकिस्तान के किन इलाकों में होता है और ये कब आता है पाकिस्तान में, ये सारी तफसील आप तमाम दोस्तों के साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ। वीडियो को मुकम्मल देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान ट्रैवलर। मेरे चैनल पर नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें और घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि मेरे आने वाले तमाम वीडियो मेरे तमाम दोस्तों तक फ़ौरन पहुंच सके। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तलोर पाकिस्तान के सहराओं में पाए जाने वाला नायाब परिंदा तलोर। इसकी लगभग 23 किस्में पाई जाती हैं। यूँ तलोर सर्बिया में पाया जाता है, लेकिन जैसे ही वहाँ सर्दी ज़्यादा होती है तो फिर गर्म इलाकों का रुख करते हैं, जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है। तलोर सहराओं और नीम पथरीलों इलाकों में रहना पसंद करता है और इसका वज़न 1.5 किलो से 2.5 किलो तक होता है। ये अरबों का पसंदीदा परिंदा है। अरब लोग इसे बाज और फाल्कन के शिकार के लिए इस्तेमाल करते हैं। शिकार पर पाबंदी है क्योंकि इसकी गर्दिश ख़त्म हो रही है। मंगोलिया और सर्बिया से हर साल अफ़गानिस्तान से होते हुए पाकिस्तान में तकरीबन नवंबर और दिसंबर में तलोर आते हैं। तकरीबन 55,000 के करीब तलोर पाकिस्तान में दाखिल होते हैं। पाकिस्तान में तलोर नोशकी, चागी, लसबेला, ज़ोब में रहते हैं और अपनी अफज़ाइश नस्ल करते हैं। इसके अलावा पंजाब के सहराओं, चोलिस्तान और थर के इलाकों में तलोर आते हैं। तलोर का मार्च में वापस चले जाते हैं। इस दौरान ये 5 माह पाकिस्तान में रहते हैं। मौसम सरमा होते ही अरब के शहज़ादे सऊदी अरब, दुबई, कतर पाकिस्तान का रुख करते हैं और शिकार करते हैं। अरब लोग ये समझते हैं कि ये जिनसी ताकत के लिए बेहतरीन परिंदा है। तलोर हत्ता कि इसमें कोई हकीकत सामने नहीं आई है। तलोर ज़मीन पर अपने घोंसले बनाते हैं और अपने मजबूत टांगों और बड़े पंजों की मदद से ज़मीन पर आसानी से चल सकते हैं। तलोर अपने ठिकानों से खोल की सूरत में खुराक हासिल करते हैं। तलोर की खुराक में कीड़े मकोड़े, छोटे हशरातुल अर्ज़ और दरख्तों पौधों के बीज शामिल हैं। तो दोस्तों, ये मालूमात आपको कैसी लगी जो कि तलोर परिंदे के बारे में थी कि तलोर का परिंदा पाकिस्तान में कब दाखिल होता है और ये कहाँ रहना पसंद करते हैं और किस इलाके में पाए जाते हैं। तो मैंने कोशिश की है कि मैं अपने तमाम दोस्तों की खिदमत में तलोर के मुतालिक कुछ मालूमात आप तमाम दोस्तों तक पहुंचा सकूं। अगर वीडियो अच्छी लगे ज़रूर मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा तमाम दोस्त सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। जल्द नई वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।